बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज वीडियो में आप सब दोस्तों को बताने वाला हूँ कि अगर हमारे परिंदे को नज़ला ज़ुकाम बुखार वगैरह हो जाए, जिसकी वजह से हमारे परिंदे सुस्त होकर बैठ जाते हैं, तो हम उनका इलाज कैसे करें, तो इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसा सिरप बताऊंगा जिसकी वजह से हम अपने पैर की नज़ला ज़ुकाम बुखार वगैरह या परिंदा सुस्त हुआ है उसका इलाज कर सकते हैं। तो आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। मैं इस वीडियो में आप सब दोस्तों को बताऊंगा कि पैरट को किस तरह उन सिरप देना है। तो आपने वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखनी है और चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। तो आप बात करते हैं पैरट को कौन सा सिरप देना है। तो आपको साथ में पिक्चर भी शो हो रही होगी। इस सिरप का नाम है एरिनेक। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। आपने वहाँ से ले आना है और अपने पैरट को दे देना है। और आपने ये भी नहीं करना कि डायरेक्ट अपने पैरट को सिरप ही पिला दें। मैं आपको तरीका बताता हूँ कि आपने अपने पैरट को किस तरह से प्रोवाइड करना है। ये तरीका सबसे बेस्ट है, इससे आपके पैरट बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो आपने करना यह है कि 1 लीटर पानी ले लें और उसमें एरिनेक सिरप के 2 चम्मच डाल लें और उसे अच्छी तरह हिला लें। और अपने पैरट के केज में से पानी वाला बर्तन निकाल कर उसमें से पानी निकाल दें और सिरप वाला पानी डाल दें और वो पैरट पी लेंगे। और आपने करना यह है कि 1 से 1.5 घंटे के बाद उनके केज में से सिरप वाला पानी निकाल देना है और ताज़ा पानी उनके केज में रख देना है। तो अगर आप चाहते हैं कि हमारे पैरट सिरप वाला पानी उसी वक्त ही पी ले और हम उनको बाद में ताज़ा पानी डाल दें, तो आपने करना यही है कि पहले से ही सिरप वाला पानी देने से पहले आपने जो सा ताज़ा पानी आप डालते हैं उनको आम रूटीन में, वो आपने 1 से 2 घंटे के पहले निकाल लेना है उनके केज में से। फिर आपने उनको सिरप वाला पानी देना है, वो उसी वक्त आकर पी लेंगे और आपने ताज़ा पानी उनको दोबारा से रख देना है। तो अब काफ़ी दोस्तों का ये सवाल होगा कि हम किन पैरट को दे सकते हैं। तो आप आपके पास अगर लव बर्ड हैं, कॉकटेल हैं, स्टीलिंग पैरट या कोई भी परिंदा है आपके पास, आप सब परिंदों को दे सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा सिरप है, आपने अपने पैरट को लाजमी इस्तेमाल कराना है। तो यही थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।